अलार्म क्लॉक वाला घर। फेंको ओलिवर। ठीक है, तो ये लो। हैं? कैच करो, कैच। आने दो, मैं कैच कर लूंगा। ये क्या हो रहा है? अरे कैच, तुमसे कैच कैसे छूट गई? नहीं नहीं, मुझसे नहीं छूटी। यहाँ नीचे जमीन हिल रही थी। आखिर जमीन क्यों हिलने लगी? मैं सच कह रहा हूँ, ऐसे हुआ। सच में सच कह रहा हूँ। तुमसे कैच नहीं हो पाई। ऐसा नहीं है, कैश को गुस्सा आ रहा है। हम 10 सेकंड के लिए रुकते हैं। कम से कम 10 सेकंड के लिए रुकते हैं। अगर वो नहीं रुके तो मैं चली जाऊंगी। रुकने की जरूरत नहीं है। ये लो, बॉल आई और मैं सच कह रहा हूँ। देखो बॉल। कैच, देखो और सीखा। वो तो काफी दूर जा रही है। इसमें क्या बड़ी बात है? हाँ? और तेज। पहुंच गया। कैश ने सही कहा था ना। बताओ, हिली थी ना जमीन? शायद। मुझे सुनाई नहीं दिया क्या कहा तुमने। क्या तुम ठीक हो? तुम ठीक तो हो? मुझे क्या हो सकता है? मैं रिक्की हूँ। तुम काफी जोर से गिरे थे। मैं ठीक हूँ, बस गिरने का नाटक कर रहा था। अगर मैं बॉल पकड़ लेता तो कैश की बेइज्जती हो जाती। ये बस नाटक कर रहा था। ये बिल्कुल ठीक है। ये फिर से हो रहा है। जमीन हिल रही है। मेरी आवाज कितनी फनी लग रही है। ये कैसी आवाज है? आवाज? क्या तुमने वो सुना? हाँ, मैंने भी आवाज सुनी। क्या? जब जमीन हिल रही थी, मुझे एक घंटी सुनाई दे रही थी। हाँ, वहाँ से। ओह अच्छा, वहाँ पर? तो चलो वहाँ चलकर देखते हैं। ओह, ये तो एक क्लॉक हाउस है। ये तो बहुत कूल है। पता ही नहीं था, यहाँ एक ऐसा भी घर है। यही आवाज थी, पक्का यही आवाज थी। बंद हो गई क्या? अजीब बात है, इस घर के लोगों को ये सुनाई नहीं देती। लेट हो गई, लेट हो गई। तुम कौन हो? हाय, मैं फंग हूँ। फंग? मैं हूँ लाला। क्या तुम यहाँ खेलने आए हो? ये बताओ, जमीन क्या इसकी वजह से हिलती है? ये तो बहुत ऊंची है। अलार्म बज रहा है।
1 2 1 2 1 2 1 2। क्या कर रही हो? जब अलार्म बंद होता है तो मुझे एक्सरसाइज करनी होती है। क्यों? क्योंकि मैंने खुद से प्रॉमिस किया है। अच्छा, पर क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारा अलार्म कुछ ज्यादा ही तेज है? हाँ, लगता तो है। मैंने कई बार इसे बंद करने की कोशिश भी की, पर ये बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल? तुम्हें एक बटन ही तो दबाना होगा ना? बात सही है, पर मेरे लिए काफी मुश्किल है। सच में? बताओ बटन कहाँ है? उस तरफ है। मेरे पीछे आओ। अरे यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। यहीं पर है। हाँ? कहाँ पर? वहाँ। ये तो बहुत बड़ा है। इतना बड़ा बटन तो कैश ने आज तक नहीं देखा। मतलब वो है बटन? प्लीज दबा दो। ओके, ठीक है, मैं ट्राई करके देखता हूँ। ये बहुत ऊंचा है, कैसे दबाओगे तुम? चिंता मत करो, हमारे साथ रिकी है ना यहाँ। रिकी, तुम एक बर्ड हो। ये होगा रिकी उड़ेगा बटन दबाएगा मिशन। सिर्फ तुम हो जो ये कर सकता है। कर लोगे ना? ऐसी बात है तो फिर मैं करके दिखाऊंगा। बढ़िया, ये है रिकी उड़ेगा बटन दबाएगा मिशन। हो जाओ शुरू। या! अब देखो मेरा कमाल। ये ले! इससे बात नहीं बनी। तो चलो कुछ और सोचते हैं। तो क्या है अगला प्लान? मिशन क्रिकेट भंग। ओह, वो क्या है? हम करेंगे भंग। बॉल को इतनी जोर से मारेंगे कि बटन दब जाएगा। ओह, क्या ये मुमकिन है? पता नहीं, कोशिश करते हैं। ऑलिवर? ये रही बॉल। साशा? तो ये रही बैट। बहुत बढ़िया। रुक जाओ। मैंने अभी इतना कुछ किया और किसी ने थैंक यू तक नहीं कहा। ओह, हाँ, सॉरी रिकी, अच्छी कोशिश थी। हाँ, ठीक है, अगर यही तुम्हारी माफी है तो बढ़िया। चलो शुरू करें मिशन क्रिकेट भंग। भांग, ये आई बॉल। युप! ये मारा भंग। फिर से ये लो। भंग। लगता नहीं ये काम करेगा। शायद क्योंकि ये एक विशाल बटन है, इसके लिए हमें एक विशाल बॉल चाहिए। विशाल बॉल? विशाल बॉल। और विशाल बैट। दिखा दो अपना कमाल। ये आई विशाल बॉल। विशाल क्रिकेट भंग। हमने कर दिखाया। मेरी मदद करने के लिए थैंक यू दोस्तों। बहुत मजा आया है ना? मेरे पास घर पर कुछ कुकीज है, तुम सब खाना चाहोगे? कुकीज? कैश को कुकीज पसंद है। मुझे भी बहुत पसंद है।
मैं तो 3 खाऊंगा। तो फिर मैं 4 खाऊंगा। रुक जा, मेरा मत लो ना। आराम से खाओ, बहुत सारी है। Subscribe to Cricket Pong TV.